वफाकी वजीर दाखिला महसिन नकवी ने सना यूसफ और सरदार फहीम कत्ल केस समेत पंद्रह हाई प्रोफाइल केसेज़ के मुलजमान को गिरफ्तार करने वाली इस्लामाबाद पुलिस की पूरी टीम से मुलाकात की मोहसिन नकवी ने आई जी इस्लामाबाद पुलिस अली नासिर रजवी डी आई जी जवाद तारक एस एस पी मोहम्मद शुयब एस एस पी उस्मान तारक बट एस पी सिटी सलेमान ज़फर एस पी काज नकवी एस पी अली रज़ा असिस्टेंट डायरेक्टर अब्बास मदी डीएसपी सुलेमान शाह मुतलका थानों के एस एच इवज और इन्वेस्टिगेशन टीम्स के एहलकारों से मुलाकात की इन्होंने इस्लामाबाद पुलिस के अफसरान और जवानों की हौसला अफजाई की और उनकी को सराहा वफाक़ी वजीर दाखिला ने कहा कि वेल्डन इस्लामाबाद पुलिस अब की कारदगी पर फख्र है मोहसिन नकवी ने सी एम एच बन्नों में शुमाली वजीरस्तान में दहशतगर्दों के हमले में ज़ख्मी होने वाले जवानों की इयादत की इन्होंने कहा कि इस्लामाबाद पुलिस ने इंतहाई पेशा वाराना महारत से अंधे कत्ल और हाई प्रोफाइल केसेस को हल किया मोहसिन नकवी ने कहा कि सरदार फ़हीम कत्ल केस हल करने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल काबिल तहसीन है इस्लामाबाद पुलिस ने कई हाई प्रोफाइल केसेस को इंतहाई कलील मुद्दत में हल किया शानदार कारकर्दगी पर आईजी इस्लामाबाद डीआईजी जवाद तारिक और टीम खसूस दाद की मुस्तक है इन्होंने कहा कि उम्मीद है इस्लामाबाद पुलिस इसी जज्बे से शहरियों की जान वमाल की हिफ़ाजत जारी रखेगी आईजी इस्लामाबाद ने कानस्टेबल राना वसीम की पेशा वाराना सलाहियतों की खसूसी तरीफ़ की वफ़ाकी वज़ी दाखिला ने इक्कीस साल से बतौर कानस्टेबल काम करने वाले राना वसीम को कवायद के तहत तरक्की देने की हिदायत भी की